अल्लामकम अभी हम उदीबिया के इलाके में हैं और ये उदीबिया के पहाड़ पहाड़े साथ में ये उदेबिया का इलाका है ये जो है मस्जिद है एक छोटी सी जिसका नाम है मस्जिद उम्मा मोहम्मद ये का इलाका जो अभी थोड़ा थोड़ा बाद है इसमें कुछ घर हैं कुछ आ, ये खाली जगह हैं बड़े प्लॉट हैं कुछ और इस इलाके का नाम भी उदेबिया है इसको ज़िला उदेबिया कहा जाता है ये पहाड़ों के साथ साथ ये आबादी बनी हुई है इस तरह भी पहाड़ हैं। अभी तो मक्की तरफ हमारा सफर शुरू हो चुका है दम याद रखें जान भी लोग को याद रखें पोस्ट है जो मक्का से अगर आप इस रोड पर आ रहे हैं तो ये मक्का में दाखिल होने की चेक पोस्ट है और इस चेक पोस्ट से जैसे आप आगे आते हैं तो हाथ पे ये कुआं है ठीक है करीब से दिखाते हैं इसको जो असल कुत्त यह है जो अभी भी तकरीबन बाद में सीमेंट लगा के इसको पुख्ता किया गया है वीडियो को लाइक करके अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करें और साथ ही घंटी का निशान जरूर दबाएँ और मज़ीद मालूमती वीडियो हासिल करने के लिए इसको सब्सक्राइब करें बहुत शुक्रिया जान वीलो के दूसरे से मैं आपको खुश आमद कहते हैं आ, इस कुएँ के बारे में एक बहुत तारीखी वाक़ है और यहाँ पर मअजी हुआ था जो जिसका ज़िक्र अक्सर किताबों में मिलता है तो ये इस तरह से मैं आपको व्यव दिखाता हूँ और साथ में आपको बताता हूँ कि क्या वाक़ हुआ था यहाँ पे क्या मुआज़ा हुआ था यहाँ पे मुसलमान जब सुदी के मकाम पे जब आके रुके तो इसके करीब ये एक बड़ा कुआँ था उसके साथ ही करीब ही पे दो और कुएँ भी थे किताबों के मुताबिक बाकी दो कुएँ ये के छोटे थे और ये इसमें सबसे बड़ा था और एक कुआं ये के रास्ते में पड़ता था तो ये ज़्यादा इस्तेमाल होता था और जो भी म्या से मुसाफिर गुजरते काफ़िले गुज़रते तो उनके लिए एक नेमत था तो जब मुसलमानों ने यहाँ पड़ाव डाला और बेत रज़वान का मामला हुआ तो उस वक्त ये कुआं तकरीबन तो खुश्क था बहुत नीचे की तरफ़ था इससे पानी निकालना आ, काफ़ी मुश्किल था तो सबक राम ने आप अलैहि वसल्लम के पास जाकर ये कहा कि कुआं बहुत नीचे है और पानी निकालने में काफ़ी मुश्किल पेश आ रही है आप सोल्म ने इस कुएँ का पानी मंगवाया फिर आपने मुँह में पानी लेकर फिर इस कुएँ में डाला और अला किसान के थोड़ी देर गुजरी थी कि पानी कुएँ के किनारों तक पहुंचाया और मुसलमानों ने बहुत ही आसानी से उसमें से पानी निकाला अपना इस्तेमाल किया तो उसके बाद तारीख़ में है कि बाद में जब मुसलमानों ने ये मुआज़ा जाकर वापस जब मदीना पहुंचे उन्होंने वहाँ पे जो साथी रह गए थे उन्हें जब ये बताया ये मामला इस तरह से हुआ तो उन्होंने पूछा क्या इतना ज़्यादा पानी था कि तुम 1400 लोगों के लिए काफ़ी था और तुम लोगों ने खूब उसका इस्तेमाल किया और कम ना हुआ तो सबक राम ने अर्ज़ किया कि हम 1400 क्या अगर हम 14 लाख भी होते तो ये पानी हमारे लिए काफ़ी था तो उसके बाद मालूम नहीं कि आ, ये कितने अरसे तक ये कुआँ इसी तरह शादाबाद रहा और फिर ये कब इसको बंद किया गया कब इसका इस्तेमाल रोका गया इसके बारे में तारीख़ में कोई ख़ास ज़िक्र मौजूद नहीं है लेकिन ये एक मुआज़ा जो है ये इस बे के कुएँ की वजह से भी मशहूर है तो ये अभी सरकारी मलकियत में है इसको सारे कदीमा के तहत दिया गया है और ये सारी चारदीवारी की गई है इसकी हिफाज़त और इसके लिए तो इनशल हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले व अपने अपने अगले तारीख में काम की तरफ तो इनसे हमारे साथ रहिए और जहान भी देखते रहिए अच्छी अच्छी वीडियोस मालूमती वीडियोस आप पहुँचाते रहेंगे अपने अगले मकाम की तरफ़ सफ़र शुरू करते हैं अपनी दुआ में याद रखें अल्लाह हाफिज़